अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपको बताएंगे जो पिछली शाख्स होती हैं वो जब में या किसी के बैठने पर आवाज़ें करती हैं तो उसका आसान हल, ना खुलवाने की ज़रूरत पेश आएगी ना, और ना ज़्यादा टाइम वेस्ट होगा। आपने ऐसा करना है कि एक मोला पेचकस लेके पिछली शाख को ऊपर उठा के इसमें तेल डाल देना है। ये देखें, अब इसमें तेल डल गया। अब ये दूसरी शाख है, इसमें पेचकस यूँ डाल के इसे नीचे करके ये देखें, यहाँ से तेल डाल लेना है। जो आपकी जम में आवाज़ें या किसी के बैठने पे जो आवाज़ वगैरह आती है वो सब ख़त्म हो जाएंगी।